एक बार की बात है, एक कौआ बहुत प्यासा था। वह पानी की तलाश में इधर उधर उड़ता रहा, लेकिन कहीं पानी नहीं मिला। तभी उसने एक घड़े में पानी देखा, लेकिन पानी बहुत नीचे था। कौए ने सोचा और एक तरकीब निकाली। उसने पास पड़े कंकड़ उठाकर घड़े में डालने शुरू कर दिए। धीरे धीरे पानी ऊपर आ गया। कौए ने पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई। शिक्षा, समझदारी और धैर्य से हर समस्या का हल निकाला जा सकता है।